अस्सलाम वालेकुम। आई एम होम्योपैथिक डॉक्टर सैयद अली हुसैन। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम खुश्क खांसी यानी ड्राई कफ के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, मैं तकरीबन हर वीडियो में आपको एक बात बताता हूँ कि अगर आपको सेहत के बारे में कोई मसला दरपेश है तो आप अपने डॉक्टर से सबसे पहले मशवरा करें। लेकिन अगर आपको डॉक्टर के पास पहुँचने में कोई मसला दरपेश होता है, आप नहीं पहुँच पाते, तो वक्ती तौर पर कुछ चीज़ों का इस्तेमाल आप अपने घरों में कर सकते हैं। पहली बात ये समझ लें, खांसी क्या होती है। जब आपके गले में या सांस की नाली में कोई चीज़ चली जाए या कोई चीज़ पैदा हो जाए, इसको हम म्यूकस कहते हैं। उस म्यूकस को निकालने के लिए हमारा जिस्म एक ख़ास अमल करता है। या बाहर से कोई चीज़ अगर, या मिसाल के तौर पे वायरस या कोई ऑब्जेक्ट अंदर चला जाता है तो आपको इरिटेट करता है, तो हमारी बॉडी उस इरिटेट करने वाली चीज़ को बाहर निकालेगी। इसे खांसी या कफ कहते हैं। आपको ये समझ आ गई होगी खांसी के बारे में। अब एक होती है प्रोडक्टिव कफ और एक होती है नॉन प्रोडक्टिव कफ। अगर नाली के अंदर रेशा पैदा हो और उसको खांसी करके बाहर निकाला जाए तो प्रोडक्टिव कफ, क्योंकि खांसी हुई है लेकिन प्रोडक्शन के साथ, यानी कि कोई चीज़ प्रोड्यूस हुई है, तो ये प्रोडक्टिव कफ कहलाती है। लेकिन अगर खांसी हुई है लेकिन रेशा बाहर नहीं आया तो नॉन प्रोडक्टिव कफ, यानी कि कोई भी चीज़ खांसी के साथ प्रोड्यूस नहीं हुई तो ये नॉन प्रोडक्टिव कफ कहलाएगी। ये दोनों डिफरेंस आप अपने जहन में रख लें ताकि आपको पता चले प्रोडक्टिव और अनप्रोडक्टिव कफ में क्या फ़र्क है। अच्छा, इसकी अगर हम सबसे पहली काज की बात करें, बाज़ लोगों को मैदे का एक मसला होता है जिसको जर्ड, GERD, जर्ड कहते हैं। इसका मतलब है गैस्ट्रो एसोफेजियल रिफ्लेक्स डिसीज़। नंबर 2, बाज़ लोगों को नाक का रेशा पीछे गिरता है जिसको PND कहते हैं, पोस्ट नेज़ल ड्रिप। नंबर 3 जो काज है कफ की, बाज़ लोगों की सांस की नालियाँ सेंसिटिव होती हैं जिसको हम एयरवे हाइपरेसिवनेस कहते हैं, यानी ये भी खांसी की एक रीज़न है। अच्छा, घरेलू नुस्खे की अगर इसमें आपको मैं कुछ चीज़ें ऐसी बताता हूँ, रिकमेंड करता हूँ जिन अगर आप घरेलू तौर पे इसको इस्तेमाल करें तो आप काफ़ी तौर पर खांसी पर काबू पा सकते हैं। सबसे पहले शहद, हनी, इसकी बात कर रहे हैं। ये तोहफ़ा तकरीबन हर घर में मौजूद है। शहद यानी हनी का, इसका इस्तेमाल अगर हम चाय या गर्म पानी में करें, लेकिन इस पे अच्छा, इसका इस्तेमाल से खांसी पर काबू पा सकते हैं। लेकिन आप कोशिश करें कि 1 साल से, कोशिश नहीं, आपने 1 साल से कम उम्र के बच्चों को शहद जो है वो नहीं देना, क्योंकि इससे FBS, फ्लॉपी बेबी सिंड्रोम हो सकता है छोटे बच्चों को। 1 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों को आप दे सकते हैं। नंबर 2 जो घरेलू आपको मैं नुस्खा बता रहा हूँ वो है अपना ल्यूक वार्म वाटर, यानी नीम गर्म पानी में तकरीबन जो 3 टीस्पून है वो आप नमक डालकर बार बार गार्गल्स करें। आप जितनी बार गार्गल्स करेंगे, रिपीट करेंगे, इंशाल्लाह ताला आपकी कफ के अंदर काफ़ी हद तक बेहतरी आएगी। नंबर 3, जिंजर, अदरक का इस्तेमाल करें। अदरक में एक कंपाउंड जिंजरोल होता है। ये थ्रोट इन्फेक्शन और अस्थमा के जो पेशेंट्स हैं उनकी सांस की नालियों को फ़ायदा देता है। अदरक की चाय का इस्तेमाल बेहद ज़बरदस्त है। अगर आप उसके अंदर थोड़ा सा शहद डाल लें तो इससे और भी ज़्यादा बेहतरी आएगी खांसी के अंदर। नंबर 4 जो है वो आपको एक बेहतरीन नुस्खा बता रहा हूँ। जितनी पुरानी से पुरानी भी खांसी है इंशाल्लाह फ़र्क पड़ेगा। आप 1 गिलास पानी का ले लें, उसके अंदर तकरीबन 12-13 दाने बादाम के और 12-13 दाने छुहारे के डाल लें। तकरीबन 3 चम्मच उसमें जो टीस्पून होता है वो गुड़ के डाल लें और तकरीबन आधा चम्मच हल्दी का डाल लें और इसको ग्राइंड करें
इतना पकाएं कि ग्राइंड करने के बाद फिर इसको पकाना है आपने। इतना पकाना है कि जो 1 गिलास है वो आपका आधा गिलास रह जाए। जब ये तैयार हो जाए तो इसके अंदर शहद का इजाफ़ा कर लें। फिर जिसको खांसी है 1 चम्मच तकरीबन 1.5-2 घंटे के बाद उसको चटाएं आप। 1-2 घंटे के बाद वो ये चम्मच चाटेगा, वो दवाई उसके अंदर जाएगी, तो इसके साथ भी इंशाल्लाह उसकी जो कफ़ है वो बहुत हद तक बेहतर हो जाएगी। ये आपको मैंने 4 घरेलू नुस्खे बता दिए हैं अगर आप डॉक्टर तक नहीं पहुंच पाते। मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह आप ये करेंगे, इसके साथ आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, हमें अपनी दुआओं में याद रखें और इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।